अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम भाई खैरियत से होंगे जी। आज हम लोगों ने खोली एक्सी करोला। माशाल्लाह इसकी शाखों के अंदर देखें आप, पानी शानी गया हुआ है, बिल्कुल फारग शाख हैं, राड़ चढ़ के टेंजे थे, फारग थी बिल्कुल। तो कई लोग इस तरह के फारग शाख खोलते हैं, कहते हैं नहीं रिपेयर हो सकता है, काबली डाल दो, ब्रांड न्यू डाल दो। तो इन्हीं शाखों में हम लोग करोला वाली किटें डालेंगे। 6 माह से साल तक वारंटी भी होगी इंशाल्लाह, गाड़ी सही नरम भी होगी। आखिर में आप भाइयों को ये वीडियो भी चेक कराएंगे। शाख रिपेयर हो गया, ये वही शाख है, इसी के अंदर किट जापानी डाल दिए करोला की। और आखिर में गाड़ी की वीडियो भी देख लें। 6 माह से साल तक हमारी वारंटी होती है। फिलिंग प्राइस इसकी 3000 रुपये ख़र्चा आता है एक्सी करोला। और लोकेशन हमारी मेन पेशावर रोड का क़ायद-ए-आज़म हॉस्पिटल फ्रोबल स्कूल के साथ है। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।